নমস্কার, এয়া দুপৰৰ সংবাদ। মই কৃপাঞ্জল ৰাজবংশে ৰাজ্যৰ আন এক বৃহৎ বিত্তীয় কেলেংকাৰীৰ খবৰ আপোনাক জনাবলৈ লৈছো। উন্মোচিত হৈছে 65 কোটি টকা জালিয়াতিৰ তথ্য। মটক স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদত সংঘটিত হৈছে এই বৃহৎ জালিয়াতি। 2022 চনত সংঘটিত হৈছিল বৃহৎ বিত্তীয় জালিয়াতি। জালিয়াতিৰে জড়িত 2 অভিযুক্তক ইতিমধ্যে কৰা হৈছে গ্ৰেপ্তাৰ। দিল্লীত গ্ৰেপ্তাৰ অভিযুক্ত খুশদীপ বাঞ্চাল আৰু ভাতৃ দেশৰ বিখ্যাত স্থপতিবিদ খুশদীপ বাঞ্চাল। দিল্লী আৰক্ষীৰ বিশেষ দলে গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছে বাঞ্চাল ভাতৃদ্বয়ক। অসম আৰক্ষীয়ে দীৰ্ঘদিনে বিচাৰি আছিল এই 2 অভিযুক্তক। অসম আৰক্ষীৰ আহ্বানত দিল্লী আৰক্ষীয়ে চলাইছিল অভিযান। বিষয়ৰ গুৰুত্ব বুজি দিল্লী আৰক্ষীয়ে গঠন কৰিছিল বিশেষ কোষ। দক্ষিণ দিল্লীৰ সৈনিক ফাৰ্ম অঞ্চলত আত্মগোপন কৰিছিল ভাতৃদ্বয়ে। অসম আৰক্ষীয়ে কেইবাদিনো বাহৰ পাতি আছিল দিল্লীত। 7 ফেব্ৰুৱাৰীত আদালতৰ পৰা ট্ৰেঞ্জিট ৰিমাণ্ডত লয় 2 অভিযুক্তক। একেটা বিত্তীয় জালিয়াতিৰে জড়িত আন এজনৰ বিৰুদ্ধেও অভিযান চলিছে। সংসদ ভৱনৰ পুথিভঁৰাল নিৰ্মাণৰ স্থপতি আছিল বাঞ্চাল। আৰু ৰাজ্যৰ আন এক বৃহৎ বিত্তীয় কেলেংকাৰীৰ খবৰ এই মুহূৰ্তত আহিছে পোহৰলৈ। দেশৰ বিখ্যাত স্থপতিবিদ খুশদীপ বাঞ্চাল আমি গ্ৰাফিকেলি এই মুহূৰ্তত দেখুৱাইছো দৰ্শকক। দিল্লী আৰক্ষীৰ বিশেষ দলে গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছে এই বাঞ্চাল ভাতৃদ্বয়ক। আৰু মুহূৰ্তত অসম আৰক্ষীয়ে দীৰ্ঘদিনে বিচাৰি থকা 2 অভিযুক্তক লাভ কৰিছে, 2 অভিযুক্তৰ খবৰ লাভ কৰিছে। শেহতীয়াকৈ পোহৰলৈ আহিছে 65 কোটি টকা জালিয়াতিৰ এই তথ্য। মটক স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদত সংঘটিত হৈছে এইটো জালিয়াতিৰ ঘটনা। 2022 চনত সংঘটিত হৈছিল বৃহৎ বিত্তীয় জালিয়াতি। আৰু জালিয়াতিৰে জড়িত 2 অভিযুক্তক ইতিমধ্যে গ্ৰেপ্তাৰ কৰা হৈছে বাঞ্চাল ব্ৰাদাৰ্ছ। দিল্লীত গ্ৰেপ্তাৰ হৈছে খুশদীপ বাঞ্চাল আৰু ভাতৃ দেশৰ বিখ্যাত স্থপতিবিদ খুশদীপ বাঞ্চাল। দিল্লী আৰক্ষীৰ বিশেষ দলে গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছে বাঞ্চাল ভাতৃদ্বয়ক। অসম আৰক্ষীয়ে দীৰ্ঘদিনে এই 2 অভিযুক্তক বিচাৰি আছিল। অসম আৰক্ষীৰ আহ্বান মৰ্মে দিল্লী আৰক্ষীয়ে অভিযান চলাইছিল। আৰু বিষয়টোৰ গুৰুত্ব বুজি দিল্লী আৰক্ষীয়ে গঠন কৰি দিছিল এক বিশেষ কোষ। দক্ষিণ দিল্লীৰ সৈনিক ফাৰ্ম অঞ্চলত আত্মগোপন কৰি আছিল 2 ভাতৃদ্বয়ে। অসম আৰক্ষীয়ে কেইবাদিনো বাহৰ পাতি থাকিব লগা হৈছিল দিল্লীত। পৰৱৰ্তী সময়ত 7 ফেব্ৰুৱাৰীত আদালতৰ পৰা ট্ৰেঞ্জিট ৰিমাণ্ডত লয় 2 অভিযুক্তক। একেটা বিত্তীয় জালিয়াতিৰে জড়িত আন এজনৰ বিৰুদ্ধেও অভিযান অব্যাহত ৰখা হৈছে। আৰু বিষয়টোৰ সংক্ৰান্তত আমি আৰু অধিক জানিবলৈ যত্নপৰ হ'ম। আমাৰ সৈতে এই মুহূৰ্তত দিল্লীৰ সাংবাদিক শংকৰ আনন্দ আমাৰ সৈতে ফোনযোগে সংযুক্ত হৈছে। বিষয়টোৰ সংক্ৰান্তত আৰু অধিক শংকৰ আনন্দে আমাক জনাব। শংকৰ, অভি কে লিয়ে দো ব্ৰাদাৰ্ছ বাঞ্চাল ব্ৰাদাৰ্ছ কো অভি তক গ্ৰেপ্তাৰ কিয়া হে? আসাম পুলিচ লেকে আয়ে হে য়া ওয়হী হে? কব আয়েগা আসাম? जानकारी जानना चाहूंगा आपसे। देखिए, दिल्ली पुलिस की जो स्पेशल सेल है उसके द्वारा एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम देते हुए देश के बेहद चर्चित वास्तुशास्त्र खुशदीप बंसल और उसके भाई को गिरफ्तार किया गया है। और जिस तरह से उस मामले पर स्पेशल सेल के हमारे सूत्र बताते हैं कि दरअसल पिछले काफी समय से असम पुलिस के द्वारा इसे तलाशा जा रहा था, खुशदीप बंसल को तलाशा जा रहा था। और इसके बारे में ये जानकारी मिली कि दिल्ली साउथ दिल्ली के सैनिक फार्म इलाके में रह रहा है। और इसके खिलाफ जब इस तलाशी अभियान को स्टार्ट किया गया तो पता चला कि इसका जो ताजा लोकेशन जो है वो बाराखंबा थाना इलाके में इसको देखा गया। तो उसी इलाके में पहुंच करके स्पेशल सेल के द्वारा उसे गिरफ्तार किया गया है। जो स्पेशल सेल की जो काउंटर इंटेलिजेंस सेल है उसके द्वारा ये गिरफ्तारी की गई है। और इस गिरफ्तारी को करने के बाद इस मामले की जानकारी औपचारिक तौर पर असम पुलिस को दी गई। और असम पुलिस जो पिछले कुछ दिनों से लगातार राजधानी दिल्ली में यहां पर पहुंची हुई थी, तो असम पुलिस के द्वारा अब उसको कोर्ट में पेश किया गया। और उसके बाद असम पुलिस की टीम ट्रांजिट रिमांड लेकर के अब की है। तो आज असम पुलिस देर शाम तक आज उसके पहुंचने की संभावना है। और जिस तरह से बाकायदा तमाम जो औपचारिकताएं हैं उन तमाम औपचारिकताओं को फिलहाल पूरा किया जा रहा है। तो एक तरह से कह सकते हैं कि आज सेकेंड हाफ में आज असम पुलिस की टीम इस आरोपी इन दोनों आरोपी भाइयों को शंकर और एक शख्स इस पूरे मामले में जुटा हुआ है और एक शख्स के नाम आए हैं, उसके बारे में कुछ पता चला है? देखिए, एक दूसरा और एक शख्स है, उस शख्स का नाम जो है अभी खुलासा नहीं किया जा रहा है क्योंकि उसे भी तलाशा जा रहा है। और उस शख्स का जो संबंध है वो मध्य प्रदेश से है। मध्य प्रदेश में कांग्रेस का एक नेता है, कांग्रेस पार्टी से जुड़ा हुआ एक नेता है जो काफी चर्चित नेता है। उसका उसके जो बेटे हैं उसके बेटे की भूमिका इस मामले में निकल के आई है। जो 65 करोड़ का जो फर्जीवाड़ा का मामला जो असम का है, इस मामले में असम पुलिस के द्वारा साल 2022 में केस रजिस्टर्ड किया गया था और उसी मामले में उसकी भी भूमिका निकल के सामने आ रही है। तो किस तरह से उसकी भूमिका रही है, किस तरह से इस फर्जीवाड़े को अंजाम दिया गया, तो इस मामले में असम पुलिस के द्वारा मध्य प्रदेश में भी उस आरोपी को तलाशा जा रहा है। लेकिन अभी तक वो आरोपी फरार है, इसलिए उसके नाम का
नाम से संबंधित तमाम जानकारियां हैं वो अभी खुलासा नहीं किया जा रहा। शंकर, ये पूरे मामले में और कोई भी जूता हो सकता है, क्योंकि आपने अभी बताया कि ये पॉलिटिकली भी एंगल जा सकता है, तो इस 65 करोड़ जो रुपए के बारे में, घोटाले के बारे में जो निकल के आया है सामने, इसके दौरते और कोई भी शामिल हो सकता है? निश्चित तौर पे देखिए, ये इन्वेस्टिगेशन का मसला जो है बहुत बड़ा मसला है, और इस मामले में जब साल 2022 में जो इस मामले को दर्ज किया गया था, इस मामले में कई लोगों का नाम सामने आ रहा था, लेकिन अब असम पुलिस इस मामले की गंभीरता को देखते हुए बेहद गंभीरता से इस मामले की पड़ताल कर रही है, और जिस तरह से अभी इन बंसल बंधुओं को गिरफ्तार किया गया है, इस मामले में अगली जो गिरफ्तारी होगी वो निश्चित तौर पे वो मध्य प्रदेश से होगी। मध्य प्रदेश से जुड़ा हुआ जो एक आरोपी है उसकी गिरफ्तारी हो सकती है, और कौन कौन से लोग जो हैं जो इस पूरे फर्जीवाड़े को अंजाम देने में शामिल रहे थे, तो इस मामले में विस्तार से असम पुलिस के द्वारा खंगाला जा रहा है। तो निश्चित तौर पर आज या कल तक असम पुलिस के द्वारा इस मामले में ऑफिशियल स्टेटमेंट भी जो है वो जारी किया जाएगा। इस मामले में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी असम पुलिस के द्वारा की जा सकती है, तो आप देखना लाजमी होगा कि असम पुलिस इस मामले पर किस तरह के तमाम इंफॉर्मेशन को शेयर करेगी। लेकिन जिस तरह से दिल्ली पुलिस के द्वारा बंसल बंधुओं को गिरफ्तार किया गया, जिसमें कुलदीप बंसल की अगर बात करें तो ये देश का बेहद चर्चित वास्तुकार जाना जाता है, और यहाँ तक कि जो पुराना संसद भवन था, पुराने संसद भवन में भी इसने लाइब्रेरी का निर्माण और उसके जो वास्तु को लेकर जिस तरह से कार्य किया था तो काफी चर्चा का केंद्र में रहा था। तो खुशदीप बंसल जो है किस तरह से अपने पहुंच का फायदा उठाते हुए फर्जीवाड़े के मामलों को अंजाम देने में उसका नाम सामने आया था, तो ये मामला अपने आप में कई काफी महत्वपूर्ण है, और जिस तरह से खुशदीप बंसल की गिरफ्तारी हुई है, जल्द ही इस मामले में असम पुलिस के द्वारा कुछ और बड़े खुलासे किए जा सकते हैं जल्दी ही। शंकर आनंद, धन्यवाद अभी के लिए आपको। আর সেয়া আমি ইতিমধ্যে জানিবলৈ পালো যে আৰু ইয়াত মধ্যপ্ৰদেশৰ এগৰাকী যিগৰাকী কেতিয়ালৈকে বিচাৰি থকা হৈছে তেওঁক অতি শীঘ্ৰে জালত পেলোৱাৰ সম্ভাৱনা আছে। অসম আৰক্ষীৰ এটা বৃহৎ দলে তাত এতিয়াও বাহৰ পাতি আছে। 7 ফেব্ৰুৱাৰীৰ পৰাই তেওঁলোকে তাত বাহৰ পাতি আছে, আৰু পৰৱৰ্তী সময়ত এই ভানচালৰ উপৰিও আৰু কেইগৰাকীমান জালত পৰাৰ সম্ভাৱনা আছে। আৰু মুহূৰ্তত মটক স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদত এই জালিয়াতিৰ ঘটনা সংঘটিত হৈছিল। জালিয়াতিৰে জড়িত 2 অভিযুক্তক ইতিমধ্যে গ্ৰেপ্তাৰ কৰা হৈছে। খুশদীপ বঞ্চাল আৰু তেখেতৰ ভাতৃক গ্ৰেপ্তাৰ কৰা হৈছে। বিত্তীয় কেলেংকাৰী, এক বৃহৎ বিত্তীয় কেলেংকাৰী, 65 কোটি টকীয়া বৃহৎ বিত্তীয় জালিয়াতি পোহৰলৈ আহিছে।